एक हरा भरा जंगल था। वहां एक नन्हा सा बादल रहता था जिसे बारिश करना बहुत पसंद था। एक दिन उसने देखा कि एक छोटी चिड़िया बहुत प्यास से परेशान है। नन्हा बादल धीरे धीरे उसके ऊपर आया और हल्की हल्की बारिश करने लगा। चिड़िया खुश होकर बोली, धन्यवाद बादल दोस्त। बारिश से फूल खिल गए, पेड़ हरे हो गए और पूरा जंगल खुश हो गया। नन्हा बादल मुस्कुराया और बोला, खुशी बांटने से बढ़ती है।